हेलो दोस्तों, एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग देखने वाला है ये BMW M4। तो वीडियो शुरू होने के पहले मैं बता देता हूँ, लाइक करें, पूरा वीडियो को वॉच कीजिए और बाद में चल के ये शेयर कीजिए। वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। हम लोग टेस्ट राइड लेने वाले हैं, टेस्ट ड्राइव, टॉप स्पीड सब कुछ करने वाले हैं, टेस्ट ड्रिफ्ट सब कुछ करने वाले हैं इस वीडियो में। तो ये काफ़ी पॉपुलर गाड़ी है, ये BMW M4 है। इसके अंदर लगभग 3000 सीसी का इंजन दिया गया है। इट इज़ रियली पावरफुल। इसमें 431 HP का हॉर्स पावर है। इतना ज़्यादा पावर। ये परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कार है। ये नॉर्मल दिखती है लेकिन काफ़ी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कार है। तो मार्को विटनैम करके कोई आदमी था, वो एक DTM का जो सीज़न है जीत गया। तो उसके बाद BMW वाले ने सोचा कि चलो ये गाड़ी को पब्लिकली रिलीज़ भी कर लेते। तो यही वो गाड़ी है, सही गाड़ी है, एक नंबर गाड़ी है। इसका आवाज़ सब कुछ दिखाऊंगा आपको, तो देखिए। चलो एक काम करते हैं, हम लोग गाड़ी के अंदर जाके इसको स्टार्ट करते जल्द से जल्द, विदाउट टाइम वेस्टिंग। तो जैसे आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार लेआउट है स्टीयरिंग व्हील का। राइट हैंड साइड कुछ इस तरह से दिखता है। एक म्यूज़िक प्लेयर भी दिया गया है। एंड अभी गाड़ी को शुरू करते हैं हम लोग। तो जैसे आपने सुना, काफ़ी लाउड साउंड है गाड़ी का। आई मीन काफ़ी ग्लोरियस साउंड। ऐसा लगता है कि ट्रक के जैसा तो नहीं बोल सकते, लेकिन एकदम क्या बोलते हैं, ज़बरदस्त साउंड है इसका। जो आवाज़ है कुछ अलग प्रकार का, ये मैं डिस्क्राइब नहीं कर पा रहा हूँ इन वर्ड्स, बट मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो जैसे आप देख सकते हैं, इसका जो गियर का जो कंट्रोल्स है, गियर ये स्टीयरिंग व्हील के पीछे दिया गया है। तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं गियर्स को। और AC भी दिया गया है, काफ़ी अच्छा कूलिंग होता है। ये ऊपर मिरर्स है, राइट हैंड साइड में भी मिरर है, लेफ़्ट हैंड साइड में भी मिरर है। तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं, अभी मैं कार में हूँ और ये अंदर का व्यू है। फ़िलहाल पीछे भी दिख रहा है ये मिरर के थ्रू। एंड अभी हम लोग हाईवे पे जाते हैं, तो जहाँ वहाँ पे हम लोग टेस्ट राइड कर पाएंगे बराबर से गाड़ी को। तो चलिए जाते हैं। पहला आप पूरा इंजन साउंड अंदर बाहर से सुने, नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में कैसे है। बाद में टनल में जाके भी सुना होगा आपको ये इंजन का साउंड। काफ़ी सेटिस्फाइंग है, मेरे को ये काफ़ी अच्छा लगा। ऐसा लगता है कि बहुत बड़ी गाड़ी है यार, बहुत बड़ी गाड़ी तो है ही। आवाज़ सुन के ऐसा लगता है कि अरे बाप रे क्या है। तो राइट हैंड साइड में जो आप देख सकते हैं, ये एक फेरेर का लोकेशन है। अरे नहीं नहीं नहीं, मैं थोड़ा पीछे जाता हूँ, फिर वो आगे आएगा यार शायद। हाँ आ गया। ठीक है, एक काम करते हैं, अभी जाते हैं हाईवे पे। ये गाड़ी का कंट्रोलिंग तो एक नंबर है। इसमें ड्रिफ्ट मारना बहुत आसान होता है। देखिए तो हैंडलिंग वाइज ये गाड़ी मुझे बहुत पसंद है। इसका जो साउंड है वो भी बहुत ज़बरदस्त है। ठीक है, काम करते हैं, ड्रिफ्ट कर लेते हैं। अरे मुझे क्यों ठोक रहे हैं। तो जैसे आप देख सकते हो, तीसरे गियर में ये गाड़ी में ड्रिफ्ट करना बहुत आसान है। दूसरे गियर में इतना पावर नहीं है, लेकिन तीसरे गियर में पॉसिबल है। ऑन स्टॉक ये जो गाड़ी आप देख रहे हैं, ये स्टॉक वाला गाड़ी है। तो तीसरे गियर में इजीली ड्रिफ्ट हो जाती है, पावर स्लाइड वगैरह आपको जब करना है। ठीक है, एक काम करते हैं, अभी 0 to 300 का स्पीड पकड़ लेता है कि नहीं देखते। ठीक है, अभी हम लोग इसका टॉप स्पीड चेक करेंगे, 0 to कितना हो सकता है 3 सेकंड में। तो देखते हैं, चलो। जैसे आप देख सकते हैं अभी किलोमीटर में है। ठीक है, 1 2 3 गो।
टॉप स्पीड भी चेक कर लेते हैं। स्क्रीन में डिटेल्स बता दूँगा कितना स्पीड पकड़ रहा है सब। ऑब्वियसली ये फरारी जितनी फास्ट नहीं है, but it's going to touch 300 kilometers an hour very soon. $293, $296, $297, $298. आना है, अरे वापिस स्लो होना पड़ा, ज़रा सा आउट ऑफ कंट्रोल है इतना हाई स्पीड में। कम ऑन, 297 या वैसा कुछ तक पहुंच गए हम लोग। अभी स्ट्रेट रोड नहीं है ना, तो मुश्किल है। जैसे आप देख सकते हैं इसका मतलब स्पीड लगभग 297 वैसा तक टच कर पाया मैंने। हैंडलिंग वाइज तो एक नंबर है, ऐसा लगा नहीं कि पूरा आउट ऑफ कंट्रोल हुआ है या नहीं हुआ। ऐसा लगा नहीं कि आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है। इसके पहले मैंने फरारी GTB 488 का टेस्ट ड्राइव लिया था। तो उसका क्या बोलते हैं, उसका एक्सेलरेशन पिकअप ऑब्वियसली इससे ज़्यादा था, लेकिन ये भी गाड़ी भी अच्छी है। आगे से मुझे एक राइट टर्न लेना है। फिर उसके बाद हम लोग क्या है, थोड़ा ऑफ रोडिंग करेंगे। अभी ज़रा सा स्ट्रेट रोड है, उसके बाद एक नदी आएगा राइट हैंड साइड में, काफ़ी सुंदर होने वाला है नज़ारा। तो एक नदी है ये राइट हैंड साइड में, वो मैं बता देता हूँ आप लोगों को। तो ये वो जो नदी में बात कर रहा था इसके बारे में, ये नदी है वो। वाह यार क्या सुंदरता है। जिसे आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर जगह है ये रही मेरी सुंदर गाड़ी BMW M4। ठीक है, गाड़ी के अंदर जाते वापस। अभी हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा ऑफ रोडिंग करते हैं तो आपको थोड़ा आइडिया आ जाएगा कैसा होता है ऑफ रोडिंग गाड़ी में। तो जैसे आप देख सकते हैं ये फरारी वगैरह से तो अच्छा है इसका ग्राउंड क्लियरेंस, तो काफ़ी आसानी से ऑफ रोडिंग कर पा रही है। अभी ये स्लोपी एरिया में हूँ मैं।
पे थोड़ा अनकम्फर्टेबल फील हो रहा है, लेकिन इसका सस्पेंशन काफ़ी अच्छा है। काफ़ी अच्छा कंट्रोलिंग है गाड़ी में। अरे यार, गाड़ी दिखाने के चक्कर में पूरा गिराने वाला। ठीक है, काम करते हैं, गाड़ी को अभी यहाँ पे पार्क कर लेते हैं बाजू में, फिर मैं घर पे जाता हूँ यहाँ से। ठीक है दोस्तों, जैसा आपको क्या लगा इस वीडियो के बारे में ज़रूर कमेंट में बता दीजिए। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो कीजिए, जैसा मैं और बनाने वाला हूँ वीडियोस बहुत सारे, तो स्टे ट्यून हो जाए। ठीक है, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय गाइस, टेक केयर। उम्मीद है कि दिन आपका शुभ। बाय।